भिंड में ट्रक से कुचलकर मारे गए पत्रकार संदीप शर्मा केस में आरोपी ड्राइवर गिरफ्तार कर लिया गया है। जांच एजेंसियां अब ये साबित करने में जुट गई हैं कि संदीप की मौत एक सड़क हादसा नहीं बल्कि हत्या है। मध्य प्रदेश के पत्रकार संदीप शर्मा हत्याकांड में आरोपी ट्रक ड्राइवर रामवीर यादव गिरफ्तार हो गया है। भिंड पुलिस और इस मामले की तफ्तीश कर रही एसआईटी ने ड्राइवर रामवीर से पूछताछ की है। जांच एजेंसियां ड्राइवर के फोन की कॉल डिटेल्स भी निकलवा रही है ताकि ये पता लगाया जा सके कि रामवीर किस किस के संपर्क में था। घटना के समय ये गाड़ी चला रहा था। इसके पास लाइट मोटर व्हीकल चलाने का लाइसेंस है। इस संबंध में एसआईटी टीम पूरा पूछताछ कर रही है। बाकी लोगों ने भी पूछताछ की है और उसका सीडीआर वगैरह मोबाइल का सारी चीजें एनालिसिस किया जाएगा। सोमवार की सुबह तकरीबन 8 बजे पत्रकार संदीप शर्मा जब अपनी बाइक से जा रहे थे तभी भिंड कोतवाली के करीब एक ट्रक ने उन्हें कुचल दिया। मगर इस मामले का सीसीटीवी फुटेज आने के बाद से साफ है कि ये कोई सड़क हादसा नहीं बल्कि पूरी तैयारी से की गई हत्या है। संदीप की गुहार पर कोई कार्रवाई नहीं करने पर मध्य प्रदेश सरकार बैकफुट पर है और कांग्रेस हमलावर हो गई है। मुझे लगता है कि इस मामले में चूंकि पुलिस अब स्वयं एक पार्टी बन चुकी है, इसलिए इसकी निष्पक्ष जांच कराने के लिए भिंड पुलिस नहीं इसको सीआईडी या सीबीआई या इस स्तर से इसकी जांच कराई जाना चाहिए, क्योंकि मध्य प्रदेश में पत्रकार दोनों तरफ से असुरक्षित हैं। एक तरफ पत्रकारों के लिए बहुत ज्यादा लालच दे के उनको अपने वश में करने की कोशिश होती है, दूसरी तरफ जो लालच में नहीं आते उनको भय से और इस तरह से किया जाता है। तो मध्य प्रदेश में मुझे लगता है स्वतंत्र पत्रकारिता बहुत आसान नहीं है। पत्रकार संदीप शर्मा ने रेत माफिया और एक पुलिस अधिकारी की मिलीभगत का स्टिंग ऑपरेशन किया था। तभी से उन्हें जान से मारने की धमकी मिल रही थी। संदीप ने इसके बारे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को चिट्ठी लिखकर सुरक्षा मांगी थी। संदीप के परिवार में उनकी पत्नी के अलावा 2 छोटे बच्चे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, गो न्यूज।